अरे जिधर साइड में लगा था वो लगाओ यार। इन जिधर है उधर लगाओ, उधर खींचो फायदा। ऐसे बन लीजिए मेरे चलो बनने लग गई। बस हाथ ऊपर मत लाओ ज़्यादा। बस हाँ दीवार दीवार खींचो सही है दीवार। बस खींच लो कटा के बेच कर थोड़ा खींचवा जाएगा सामने को। हेलो तो हाँ चलो निकालो। आयो आयो चल पड़ा खा लो गिरा दो।